इसीलिए मुझे प्लेन में ट्रेवल करने से डर लगता है, क्योंकि अगर गलती से तुम्हारे प्लेन में कोई ऐसा प्राणी है जिसके अंदर एक चुल नाम का कीड़ा है तो वो आदमी पूरे प्लेन को अकेले लेके डूब सकता है। और इसी 26 मई 2023 को कुछ हुआ भी यही था, जब एशियन एयरलाइंस की फ्लाइट 700 फीट की ऊंचाई पर उड़ रही थी। तो इमरजेंसी गेट के पास बैठा हुआ एक आदमी जिसको थोड़ी सी सफोकेशन हुई, तो उसने उस इमरजेंसी गेट को खोल दिया और उस प्लेन में बैठे हर एक आदमी की हवा टाइट थी सिवाय इस आदमी को छोड़कर, जो कि ये वीडियो बना रहा है, क्योंकि वीडियो बनानी जरूरी है भाई। और वैसे भी हर किसी को लाइव एक्सीडेंट देखने का मौका नहीं मिलता। लेकिन खुशी की बात इसमें ये रही कि खुशी जो है वो माँ बनने वाली है। सॉरी दोस्तों, मजाक की बात साइड में, लेकिन इस हादसे के दौरान किसी भी इंसान को चोट नहीं लगी और उस आदमी को प्लेन लैंड होते ही पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया।